तहसील गुण के सुरफराव इलाके में तेज हवाओं से दारुल उलूम का छत गिर गया, जबकि मानसबल में तेज हवाओं के नतीजे में झील में फंसे 48 अफराद को एसडीआरएफ ने बाहिफाजत के साथ बचा लिया। तफसीलात के मुताबिक वस्ती ज़िले गांदरबल के सुरफराव गुण इलाके में उस वक्त सनसनी और खौफ दहशत का माहौल पैदा हो गया जब बाद दोपहर को तेज हवाओं का सिलसिला चंद मिनट तक जारी रहा, जिसके नतीजे में शाह हमदान दारुल उलूम सुरफराव बी की इमारत का छत गिर गया, जिसके नतीजे में दारुल उलूम में दीनी तालीम हासिल कर रहे तुलबा में अफरा तफरी मच गई। ताहम इस वाक़े में किसी भी जानी नुकसान की कोई इतला मौसूल नहीं हुई है। मुकामी लोगों के मुताबिक शाह हमदान दारुल उलूम सुरफराव में 150 बच्चे दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं और उस वक्त इमारत में 20 बच्चे दीनी तालीम हासिल कर रहे थे जब इमारत का छत तेज़ हवाओं के नतीजे में गिर गया। उधर मानसबल में भी तेज़ हवाओं की वजह से झील में फंसे 48 अफराद को एसडीआरएफ की टीम ने बाहिफाजत के साथ बचा लिया। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं यहाँ सुरफराव बी का सरपंच हूँ। तकरीबन 3:45 बजे अभी यहाँ सख्त तेज़ हवा हुई, जिसके नतीजे में दारुल उलूम शाह हमदान सुरफराव की जो ये छत है ये गिर गई। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि कुछ बच्चे अंदर से दारुल उलूम में और कुछ अभी 5 बजे पढ़ने के लिए आते हैं, इसलिए बच्चे अंदर से बाहर, तो किसी को यहाँ लगी नहीं है, कोई नुकसान ऐसा और नहीं हुआ। लेकिन दारुल उलूम की जो छत है आप देख रहे हैं ये गिर गई है। इसमें तकरीबन 150 बच्चे पढ़ते हैं और तकरीबन 20 बच्चे इसमें ऐसे हैं जो यतीम है, जो रात को भी यहाँ बैठते हैं, जिनका खाने पीने का इंतज़ाम तमाम कुछ इंतज़ाम दारुल उलूम खुद ही कर रहे हैं। लिहाजा मेरी तमाम अहले इस्लाम से ये गुजारिश है कि वो दारुल उलूम के साथ भरपूर मदद करें ताकि हम दोबारा इसकी ये छत का इंतज़ाम करें।